हेलो फ्रेंड्स एंड फॉलोअर्स। मैं हूं प्रणय भागवत, नेचुरोपैथिक हीलिंग एंड रिसर्च सेंटर से। आज हम बात कर रहे हैं अस्थमा के बारे में। विंटर सीजन आ चुका है और इस सीजन में जिन लोगों की इम्यूनिटी कम होती है उनको अस्थमा जैसी बीमारी, कोल्ड एंड कफ जैसी परेशानी बढ़ जाती है। तो इन चीज़ों से वो कैसे बच सकते हैं, इसीलिए आज की ये वीडियो है। सबसे पहले जो हम कर्म योग फॉर ऑल में सिखाते हैं, जो कि एंटरप्रेन्योर का एक पार्ट है, उसमें कुछ योगासन्स को सिखाया जाता है जो आपके अस्थमा के लिए और आपके लंग्स के लिए फायदेमंद है। सबसे पहले आता है सूर्य नमस्कार। सूर्य नमस्कार के आप एक बार में 10 राउंड्स कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छे हैं आपके लिए। उसके बाद आप ताड़ासन कर सकते हैं 10 टाइम्स। उसके बाद कटी चक्रासन, गोमुख आसन, बैठ के करने वाले आसन में गोमुख आसन आप कर सकते हैं, और उष्टान आसन आप कर सकते हैं, वक्रासन आप कर सकते हैं, और मंडूक आसन आप कर सकते हैं। अगर आप लेटने वाले आसन में बताऊं, सीधे लेटे करे जाने वाले आसन में भुजंग आसन, धनुरासन और सर्वांग आसन, मत्स्येंद्र आसन। प्राणायाम की बात करें तो आप उसे भ्रामरी कर सकते हैं और अनुलोम विलोम। इसी के साथ अगर आपको ऐसी परेशानी है, आपकी बॉडी में म्यूकस बन चुका है जिसकी वजह से कोल्ड एंड कफ की परेशानी होती है, तो आपको गुड़ खाना बहुत फायदेमंद होगा, क्योंकि गुड़ से जो भी म्यूकस आपके अंदर बन चुका है वो आपके लिए फायदेमंद है। इसके साथ ही कुछ शोधन क्रियाएं आप कर सकते हैं। अगर आपको कफ से जुड़ी हुई, यानी जो भी सर्दियों से जुड़ी हुई परेशानी होती है वो कफ की वजह से होती है, तो आपको कफ से जुड़ी कोई भी परेशानी है तो आप उसके लिए वमन कर सकते हैं, उसे कुंजन भी कहा जाता है। ये आपके लिए काफी फायदेमंद रहेगा। आई होप कि आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।